आज बनाएंगे न्यूटेला शेक जो एकदम थिक होने वाला है। मतलब इतना थिक होने वाला है कि थिक शेक का भी बाप होने वाला है। हाँ मतलब इतना ही थिक होने वाला है। अगर विश्वास नहीं होता ना तो देख लो वीडियो, ठीक है। तो क्या करा, एक ब्लेंडर ले लिया। एक ही लेंगे ना, दो क्यों लेंगे, एक ही ब्लेंडर लेंगे, एक ही ब्लेंडर में हो जाएगा ब्लेंड। फिर उसमें डालेंगे वनीला आइसक्रीम। अब यार मेरे से ना आइसक्रीम स्कूप से पता नहीं आइसक्रीम निकलती नहीं है। आपके साथ भी ऐसा होता है कि मेरे साथ तो हमेशा ऐसा होता है। फिर मेरे को कुछ ना कुछ वो ना आइसक्रीम स्कूप का जो प्रेस करने वाला था ना, उससे मेरे से आइसक्रीम निकलती नहीं है, पता नहीं। तो मैंने कहा चलो यार अपनी स्पून ही ठीक है, नॉर्मल स्पून से डाल दो। फिर इसमें डालो खूब सारी न्यूटेला और खूब सारी डाल दो। मतलब इसमें कंजूसी नहीं करनी भैया, न्यूटेला का अच्छा सा फ्लेवर आना चाहिए एकदम, है ना। और इसको कर दो ब्लेंड। अब ब्लेंड करने में थोड़ी सी परेशानी होगी क्योंकि एकदम थिक है, पर धीरे धीरे करके हो जाएगा, ठीक है। और एकदम थिक शेक तैयार हो जाएगा। अब ले लो अपना जार जिसमें भी आपको सर्व करना है। और जिस स्पून से अपने न्यूटेला निकाली थी ना, उस स्पून पे अब न्यूटेला रह गई थी, तो न्यूटेला वेस्ट नहीं करनी, उसी से उसको डेकोरेट कर लो। न्यूटेला भी वेस्ट होने से बच गई और जार भी अपना डेकोरेट हो गया। तो हो गया ना बढ़िया, एकदम बचत वाली चीज़। ठीक है। तो ऐसे ऐसे करके जार डेकोरेट हो जाएगा। और इसके बाद डालो इसमें शेक एकदम थिक थिक। अब यार देखो कितना थिक शेक है ना। अभी शेक क्या हुआ था यार, थोड़ा सा कम पड़ गया था, जार भी फुल नहीं हुआ। तो मैंने क्या करा, थोड़ा सा जो लास्ट में बच गया था ना ब्लेंडर में, मैंने उसमें थोड़ा दूध डाल के फिर से मिक्स कर दिया। ऐसे कौन करता है, मतलब बिल्कुल उसको निकाल लो, उसमें ब्लेंडर में बिल्कुल मत छोड़ो। तो मैंने बिल्कुल उसमें से निकाल लिया, ठीक है। मुझे कमेंट करके बताना ऐसे कौन करता है, ठीक है। फिर उसके बाद डाला आइसक्रीम। मतलब उसके बाद आप कैसे भी डेकोरेट कर सकते हो, मेरे को कुछ समझ में नहीं आया। मैंने सोचा कुछ और था, यहाँ वो कुछ और रहा था मेरे साथ। तो मैंने कहा यार जैसे हो रहा है वैसे ठीक है, आप जैसे बनाया उसको डेकोरेट कर लेना। मैंने थोड़ा सा आइसक्रीम डाल दी, ऊपर से चॉकलेट केक लगा दिया, थोड़ा सा ग्लास को फिल करने के लिए, जार को फिल करने के लिए थोड़ा चॉकलेट केक को चूरा करके उसमें डाल दिया, जेम्स वगैरह डाल के, चॉकलेट सिरप डाल के ऐसे ऐसे करके डेकोरेट कर लो। आपको जैसे मैंने वैसे डेकोरेट कर लेना। मेरे को समझ में नहीं आ रहा था यार, जो हो रहा था मैंने कहा चलो होने दो, जो हो रहा है वो होने दो। और इतना बढ़िया शेक बन के तैयार होता है ना, बड़ा हैवी था यार। मतलब एक से तो ये ख़त्म नहीं हो पाएगा, हम 2-3 लोगों ने मिलके इसको ख़त्म किया। ट्राई करना घर पे और बड़ा टेस्टी बनता है, ठीक है। बाय।